हेलो मिस्टर रामपाल, प्लीज पिक अप द कॉल। आपके चाहने वाला का कॉल आया है रामपाल जी। मिस्टर रामपाल, आप किस काम में व्यस्त हैं? कोई आपको तहे दिल से याद किया है। हेलो मिस्टर रामपाल, कृपया अपना कॉल उठाइए और बात कर लीजिए। प्लीज पिक अप द कॉल रामपाल जी। मिस्टर रामपाल, प्लीज पिक अप द कॉल। कोई आपसे अर्जेंट बात करना चाहते हैं। जल्दी से कॉल उठाइए और बात कर लीजिए। प्लीज पिक अप द कॉल।